नमस्कार दोस्तों, मैं कुलवंत और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल शॉपिंग गुरुजी पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम जो कहते हैं सच कहते हैं, सच के सिवा कुछ नहीं कहते। यानी कि दोस्तों, हम जो भी प्रोडक्ट लेके आते हैं उसके बारे में जो डिटेल होती है, इन्फॉर्मेशन होती है, वो आप तक है ना बिल्कुल सही से पहुंचाई जाती है ताकि आपका शॉपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाए। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसा ही प्रोडक्ट लेके आए हैं जो कि है सिलिकॉन रबर ग्लव्स। आज लेके आए जो कि एक अलग ही तरह के ग्लव्स है। यानी कि दोस्तों, आप देखेंगे ना तो आप देखते रह जाएंगे क्या ऐसे भी ग्लव्स आ रहे हैं। मैंने भी जब इन्हें पहली बार मतलब साइट पे देखा था ना, तो मुझे लगा कि यार लेके आने चाहिए आपके सामने, आपको भी दिखाना चाहिए और मुझे भी देखना चाहिए कि ये रियलिटी में है क्या चीज और ये ग्लव्स क्या क्या काम आ सकते हैं, क्या ये रियलिटी में काम के हैं या फिर दोस्तों नहीं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से चलते हैं उन ग्लव्स की तरफ। तो ये देखिए दोस्तों, हमने क्या है कि इन ग्लव्स को ऑनलाइन बाय किया है और फ्लिपकार्ट से इसको बाय किया है। दोस्तों, फटाफट से इसकी पैकिंग को आना खोलते हैं, फिर देखते हैं कैसे निकलते हैं वो ग्लव्स। तो ये देखिए दोस्तों, ग्लव्स आपको कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं पैकिंग से निकालने के बाद। तो पैकिंग से इनको और निकालते हैं अभी। तो ये देखिए दोस्तों, ग्लव्स आपको कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। अगर इनके टच करने की बात करें तो इनको आप टच करते हैं ना तो आपको काफी ज्यादा है ना अच्छा स्मूथ फील होता है। और इसके साथ साथ दोस्तों, इस पे आप हाथ घुमाएंगे ना तो आप महसूस करेंगे, एक अच्छा सा महसूस करेंगे। यानी दोस्तों, अच्छा लग रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों, आपको ये कांटे से हर जगह आपको नजर आते हैं। इसके हथेली पे, इसके साथ साथ उंगलियों पे, इसके साथ साथ अंगूठे पे। इसके साथ साथ दोस्तों, दूसरे ग्लव्स की बात करें, दूसरे ग्लव्स भी आपको सेम ऐसा ही दिखाई देता है। अगर इनके साइज की बात करें तो दोस्तों, ये फ्री साइज आपको मिलते हैं। यानी दोस्तों, आप कोई भी इनको पहन सकता है। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर बैक साइड से बात करें दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है डॉट्स आपको दिखाई देते हैं इस ग्लव्स के ऊपर आपको। इसके साथ साथ दोस्तों, दोनों आपको कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। और ये क्वालिटी की अगर बात करूं दोस्तों, क्वालिटी है ना, ये जो रबर सिलिकॉन है, ये क्वालिटी वाइज है ना अच्छा लग रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों, चलिए इनको है ना पहन के चेक करते हैं कि पहनने के बाद ये कैसे दिखाई देते हैं और कैसा फील देते हैं ये पहनने के बाद। ये देखिए ग्लव्स है ना पहनने के बाद है ना कुछ इस तरह से आपको जो है दिखाई देते हैं। और पहनने में ये कैसा लगता है तो दोस्तों, सबसे पहले बताना चाहूँगा, इनको पहनना है ना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और काफ़ी ज़्यादा मशक्क़त आपको करनी पड़ सकती है इनको पहनने के लिए। बट पहनने के बाद ये आपको है ना ऐसा नहीं कुछ अजीब अजीब लगेगा, आप है ना कंफर्टेबल हो जाएंगे इनके साथ। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर इनकी पहनने के बाद फीलिंग की बात करें तो फीलिंग आपको है ना ठीक ठाक लगने वाली है। इसके साथ साथ दोस्तों, इन ग्लव्स का काम क्या क्या है, किस किस काम में आप ले सकते हैं तो दोस्तों बताना चाहूँगा। बर्तन वगैरह आप वॉश कर रहे हैं, ठीक है, आप बर्तन साफ करने जा रही हैं या फिर दोस्तों जा रहे हैं, तो दोस्तों इससे क्या है कि आप बर्तन साफ इजीली कर सकते हैं। ये देखिए, ये जो है ना ये कांटे इससे बर्तन साफ करने में काफ़ी ज़्यादा आपको मदद मिलती है। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर मान लीजिए आपको कहीं खुजली वगैरह आ रही है तो इन कांटों से है ना वो खुजली वगैरह भी आप दूर कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, घर में अगर पेट्स वगैरह आपके हैं तो दोस्तों उनको भी आप खुजला सकते हैं पेट्स वगैरह को, तो ये आपको अच्छा लगने वाला है। इसके साथ साथ दोस्तों, गाड़ी वगैरह वॉश करते हैं, अगर आप बाइक वगैरह वॉश करते हैं, गाड़ी वगैरह वॉश करते हैं, तो वॉश करते टाइम भी इन कांटे वाले ग्लव्स का है ना आप ना इस्तेमाल है ना कर सकते हैं। वहाँ पे भी आपका ये साथ पूरा देंगे। और इसके साथ साथ दोस्तों, आप है ना इसका मल्टी फंक्शनल यूज़ है। आप कहीं भी आपको लगता है ना ये कांटे काम कहीं भी काम में आने वाले हैं तो वहाँ पे आप काम में ले सकते हैं बेझिझक होके। ये आपका है ना साथ देने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, एक हम है ना प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि ये जो कांटे वाला ग्लव्स है ये हमें बर्तन वॉश करने के अंदर है ना मदद करता है या फिर नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इनसे करते हैं बर्तन को साफ। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, हमने क्या है कि इन ग्लव्स का ना यूज करके बर्तन को साफ किया। तो दोस्तों, साफ करते टाइम बर्तन को है ना थोड़ी सी परेशानी आई कि ये ग्लव्स जो है ना स्लिप कर रहे थे, यानी दोस्तों हाथ से ये निकल रहे थे। इसके साथ साथ दोस्तों, बर्तन सफाई की अगर बात करूं तो दोस्तों उतना सफाई बर्तन में नहीं आई जितना कि हम बिना ग्लव्स ही कर देते हैं, तो उतनी सफाई इनसे नहीं आती है। तो दोस्तों, बर्तन साफ करने में मुझे ये थोड़ा सा क्या खास अच्छे नहीं लगे। इसके साथ साथ दोस्तों, इन ग्लव्स के बिना भी है ना लाइफ है ना मतलब सही रहती है। यानी कि दोस्तों, इन ग्लव्स का वैसे तो मुझे नहीं लगा कि इतना ज़्यादा यूज़ आने वाला है। इसके साथ साथ दोस्तों, फिर भी आप बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इस ग्लव्स को बाय कर सकते हो। इनके प्राइस की अगर बात करूँ तो इनको हमने क्या है कि 180 रुपये का हमने बाय किया है और ये लमसम 200 रुपये के आसपास आपको क्या है कि ऑनलाइन मिल जाएंगे, तो वहाँ से जाकर आप बाय कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, शिपिंग चार्ज है ना जो इससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहते हैं वो आपको पे करने होते हैं। दोस्तों, इससे आप अगर मोबाइल चलाने की कोशिश करेंगे तो दोस्तों मोबाइल इनसे नहीं चला पाएंगे, टच वगैरह पे ये काम नहीं करते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, ये ग्लव्स है ना मुझे उतना ज़्यादा कुछ है ना खास नहीं लगे। बाकी दोस्तों, आप बाय करना चाहते हैं तो आपको पता ही है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो है ना पसंद आई। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हो सके तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपके सामने ऐसी वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं आपको अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।